हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कम मिनटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। बूढ़ी मां की किफालत के मसले पर दो भाइयों में मारपीट, जज ने सुनाई 2-2 दिन की जेल। हैदराबाद में अपनी नवीयत का मुनफरिद वाकया। बूढ़ी मां की किफालत के मसले पर दो भाइयों में झगड़ा हो गया और बात मारपीट तक पहुंच गई और दोनों ने पुलिस को एक दूसरे के खिलाफ शिकायत की। पुलिस ने इस मामले को अदालत से रुजू किया और अदालत ने दोनों भाइयों को 2-2 दिन कैद की सजा सुनाई। अपनी नवीयत का मुनफरिद वाकया हैदराबाद के बावनपल्ली पुलिस स्टेशन के हुदूद में पेश आया। बावनपल्ली पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर रवि कुमार के मुताबिक न्यू बावनपल्ली से ताल्लुक रखने वाले दो भाई 42 साल रामुलू एक प्राइवेट मुलाजिम है और 40 साल साहिलू तरकारी फरोश है। उनकी एक बूढ़ी माँ है जो इस वक्त छोटे बेटे साहिलू के पास है। इंस्पेक्टर ने बताया कि साहिलू इस महीने की 5 तारीख को रामुलू के मकान गया ताकि मां की देखभाल की बात करे। इस बात को लेकर दोनों में झगड़ा हुआ, बाद में मारपीट भी हुई। इसके बाद इन दोनों ने पुलिस स्टेशन पहुंचकर एक दूसरे के खिलाफ शिकायत की, जिस पर पुलिस ने दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया और उन्हें सिकंदराबाद की 14वीं स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया। इंस्पेक्टर ने बताया कि केस की समाअत करने वाले जज ने दोनों को 2 दिन जेल की सजा सुनाई। आबाई मुकामात को रवानगी पर मकानात में कीमती चीजें ना रखने का मशवरा। संक्रांति की तातीलात के मौके पर शहर के अवाम अपने आबाई मुकामात को रवाना होते हैं। इसके पस मंजर में हैदराबाद पुलिस ने अवामुन्नास के लिए एहतियाती तदाबीर का मशवरा दिया है। एडिशनल कमिश्नर क्राइम मिस्टर AR श्रीनिवास ने अवाम को यह मशवरा दिया है कि तातीलात के दौरान मकानात में गैर मौजूदगी पर कीमती अशिया ना रखें और तलाई जेवरात वगैरह अपने बैंक लॉकर्स में महफूज रखें। उन्होंने मशवरा दिया है कि अपने मकान के CC कैमरों की कारकर्दगी की जाँच कर लें और घर छोड़कर जाने के दौरान मकान में रोशनी का ख्याल रखें। तातीलात में आबाई मुकाम को रवानगी से पहले न्यूज़पेपर और दूध सप्लाई करने वाले अफराद को भी अपनी गैर मौजूदगी के बारे में पहले से ही इत्तला दें। उन्होंने अवाम को मशवरा दिया है कि तातीलात के दौरान एहतियाती तदाबीर का खास ख्याल रखें ताकि वापस लौटने पर उन्हें मायूसी का सामना करना ना पड़े। प्राइवेट हज उम्रा टूर ऑपरेटर्स की बदइंतजामी के खिलाफ शिकायत की वसूली। मरकजी वजारत दाखिलती उमूर हज डिवीजन की जानिब से रियासती हज कमेटियों को हिदायत दी गई है कि वो ऐसे हज ग्रुप ऑर्गेनाइजर्स और प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स की फहरिस्त फराहम करें जिन्होंने हज और उम्रा के आज़मीन के साथ धोखाधड़ी की है। सदरनशीन तेलंगाना हज कमेटी जनाब मोहम्मद सलीम और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर B शफीउल्लाह ने बताया कि ऐसे प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स और हज ग्रुप ऑर्गेनाइजर्स जिनके खिलाफ बदइंतजामी और धोखाधड़ी की शिकायत है उनकी तफसीलात मरकजी हुकूमत ने तलब की हैं। वजारत दाखिलती उमूर ने शिकायत की तफसीलात भी रवाना करने की ख्वाहिश की ताकि हज 2023 के लिए खानगी टूर ऑपरेटर्स को हज कोटा अलॉट करते वक्त इन मामलों पर गौर किया जा सके। ऐसे अफराद जिन्होंने प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के जरिए हज और उम्रे की सआदत हासिल की हो, ख्वाहिश की गई है कि वो हज और उम्रा के दौरान बदइंतजामी और धोखाधड़ी की शिकायत तेलंगाना हज कमेटी में सादा कागज पर और दस्तयाब मटेरियल के साथ दाखिल करें। एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तेलंगाना हज कमेटी के नाम पर शिकायत रवाना की जाए। इन शिकायत को वजारत दाखिलती उमूर हज डिवीजन हुकूमत हिंद से रुजू किया जाएगा ताकि उनके खिलाफ जरूरी कार्रवाई की जा सके। तेलंगाना कांग्रेस में ग्रुप बंदियों से नए इंचार्ज हैरत ज़दा। तेलंगाना में कांग्रेस के नए इंचार्ज मानिकराव ठाकरे को हाईकमान ने कायदीन के इख्तलाफात की यकसोई और इत्तेहाद कायम करने के लिए भेजा है, लेकिन पहली मरतबा हैदराबाद आमद के बाद मानिकराव ठाकरे तेलंगाना कांग्रेस में इख्तलाफात और ग्रुप बंदियों से खुद हैरत ज़दा हैं। मानिकराव ठाकरे महाराष्ट्र में 4 साल तक प्रदेश कांग्रेस के सदर रहे और वो असेंबली और काउंसिल का वसीतर तजुर्बा रखते हैं। ताहम उन्हें किसी रियासत के इंचार्ज की हैसियत से पहली मरतबा तंजीमी जिम्मेदारी दी गई है। सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे तेलंगाना इंचार्ज के लिए कर्नाटका के सीनियर कायद HK पाटिल के हक में थे, लेकिन सोनिया गांधी ने ठाकरे के नाम को मंजूरी दी। महाराष्ट्र से ताल्लुक रखने वाले मानिकराव ठाकरे ने आज हैदराबाद में आमद के पहले ही दिन कई अहम कायदीन से मुलाकात की। यूं तो नए इंचार्ज से कायदीन की मुलाकात पहली मरतबा रस्मी और तारुफी तर्ज की होती है, लेकिन तेलंगाना कायदीन ने पहली ही मुलाकात में अपने इख्तलाफात और नाराजगियों का इजहार करते हुए ठाकरे को हैरत में डाल दिया, क्योंकि तेलंगाना में अपोजिशन में रहने के बावजूद कायदीन में ग्रुप बंदियां हैं, जबकि आमतौर पर इख्तिदार में ग्रुपिज्म देखा जाता है। ठाकरे ने तमाम कायदीन को इत्तेहाद का दर्ज दिया और साथ में इस बात पर हैरत का इजहार किया कि कांग्रेस की हालत तेलंगाना में महाराष्ट्र से ज्यादा तवज्जो की तालिब है। वज़ीर-ए-आज़म 15 जनवरी को सिकंदराबाद स्टेशन पर वंदे भारत ट्रेन को वर्चुअल झंडी दिखाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 15 जनवरी को सिकंदराबाद स्टेशन से वंदे भारत ट्रेन को ऑनलाइन झंडी दिखाएंगे। मरकजी वज़ीर सयाहत G किशन रेड्डी ने अपने ट्विटर हैंडल पर आज ये इत्तला दी। वज़ीर-ए-आज़म 19 जनवरी को इस ट्रेन को झंडी दिखाकर रवाना करने वाले थे, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म का दौरा मुलतवी हो गया है, जिसके फौरी बाद किशन रेड्डी ने ट्विटर के जरिए ये इत्तला दी। संक्रांति के मौके पर चीनी मांझा बेचने पर 5 साल की जेल। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर फॉरेस्ट RM दबरियाल ने कहा है कि तेलंगाना में चीनी मांझे पर पाबंदी है। चीनी मांझे की फरोख्त को रोकने के लिए 5 खुसूसी टीमें बनाई गई हैं। ये टीमें संक्रांत के मौके पर चीनी मांझे की फरोख्त पर नजर रखेंगी। चीनी मांझा न सिर्फ जानवरों बल्कि इंसानों के लिए भी नुकसानदेह है। अगर इंसानों या जानवरों को इस चीनी मांझे से नुकसान पहुंचता है तो ऐसी सूरत में जिम्मेदार को 3 साल से 7 साल जेल और 10,000 रुपये जुर्माना लगाया जाएगा। उन्होंने अवाम को मशवरा दिया है कि संक्रांत के मौके पर चीनी मांझे के
के बजाय आम कॉटन का धागा इस्तेमाल करें। चीनी माजा अगर कहीं बेचा जा रहा है तो इसकी इत्तला फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के फोन नंबर 04023231440 या फिर टोल फ्री नंबर 180042555364 पर दी जा सकती है। चाइना के मांझे को बेचने वाले, ट्रांसपोर्ट करने वाले और इसका स्टॉक रखने वालों को 5 साल की जेल और 1 लाख रुपए तक जुर्माना भी आयद किया जाएगा। हैदराबाद की सड़कों पर हर दिन 2300 नई गाड़ियां मंजर-ए-आम पर। रियासत तेलंगाना के सदर मुकाम हैदराबाद में गाड़ियों की तादाद में जबरदस्त इजाफा हो रहा है। हर दिन 2300 नई गाड़ियां शोरूम से निकलकर सड़कों पर पहुंच रही हैं। गुज़िश्ता 12 साल के दौरान शहर की सड़कों पर 3 गुना गाड़ियों का इजाफा हुआ है। बिलखुसूस कोरोना बहरान के बाद से 2020-22 के दरमियान 18% तकरीबन 14 लाख गाड़ियों का इजाफा हुआ है। पुलिस का कहना है कि साल 2020 से 2022 के दरमियान सड़कों पर गाड़ियों की तादाद बढ़ जाने से ट्रैफिक मसाइल पैदा हुए हैं। दिसंबर साल 2019 तक शहर की सड़कों पर दौड़ने वाली गाड़ियों की तादाद 64,02,482 थी। इसके बाद सिर्फ 20 महीने के दौरान यानी 2022 अगस्त तक 18% गाड़ियों में इजाफा हो जाने का महकमा ट्रांसपोर्ट के इदाद-ओ-शुमार से पता चलता है, जिससे हैदराबाद में गाड़ियों की तादाद बढ़कर 77,65,487 तक पहुंच गई है। 20 महीने के दौरान शहर में 13,63,005 गाड़ियों का इजाफा हुआ है। इस तरह हर दिन 2300 नई गाड़ियां सड़कों पर पहुंच रही हैं। जिले रंगारेड्डी को 9 महीने के दौरान 1154 करोड़ की आमदनी। महकमा ट्रांसपोर्ट को नई गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन, आरजी और मुस्तकिल लाइसेंस की जराई में 9 महीने के दौरान 3 अजला रंगारेड्डी, मेडचल और वकाराबाद से जुमला 2107 करोड़ रुपए की आमदनी हुई। जिला रंगारेड्डी ने 1154 करोड़ रुपए की आमदनी से नया रिकॉर्ड दर्ज किया है। नई गाड़ियों के लाइफ टैक्स, दीगर टैक्सेस, लाइसेंस की जराई से आमदनी तवक्को के मुताबिक हासिल की गई है। मालियाती साल 2022-23 के दौरान जिले रंगारेड्डी के लिए 1207 करोड़ रुपए की आमदनी का निशाना मुख्तस किया गया। 1 अप्रैल 2022 था 31 दिसंबर 2022 तक 9 महीने के दौरान 95% आमदनी वसूल हुई है। दोनों तेलुगु रियासतों में जिले रंगारेड्डी आमदनी के मामले में सर्रे फहरिस्त रहा है। जिले रंगारेड्डी की हुदूद में 2 पहियों की गाड़ियां, कारों की तादाद में जबरदस्त इजाफा हो रहा है। इसके साथ ही टैक्स वसूली में भी इजाफा हो रहा है। मादापुर, गच्चीबौली, नानकरामगौड़ा, फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट, स्पेशल सीज, IT कॉरिडोर्स वगैरह जिले रंगारेड्डी ट्रांसपोर्ट के हुदूद में शामिल हैं। आग लगने के वाक़यात पर जल्द काबू पाने के लिए खुसूसी ऐप की तैयारी। महकमा फायर और महकमा पुलिस ने शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर आग लगने के वाक़यात पर फायर इंजन बर वक्त तेजी से न पहुंचने की शहरियों से शिकायत वसूल होने के बाद आग पर फौरी काबू पाने और फायर इंजन की तेजी से पहुंचने को यकीनी बनाने के लिए एक खुसूसी ऐप तैयार करने का फैसला किया है और ऐप की तैयारी के लिए अहकाम भी जारी किए गए हैं। शहर में अगर कहीं भी आग लगने का वाक़या पेश आता है तो वो मुकाम सिर्फ 2 किलोमीटर दूर होने के बावजूद ट्रैफिक जाम की वजह से उस मुकाम तक पहुंचने के लिए फायर इंजन को 15 से 20 मिनट का वक्त लग रहा है। इस दौरान आग बेकाबू हो रही है, जिससे जानी माली नुकसानात में इजाफा हो रहा है। इन तमाम मसाइल की यकसुई करने के लिए खुसूसी ऐप तैयार करने से इत्तेफाक किया गया है। खुसूसी ऐप ऐसी सूरत हाल को कंट्रोल करने में मुआविन और मददगार साबित होगा। खुसूसी ऐप ऐसी सूरत हाल को कंट्रोल करने में मुआविन और मददगार साबित होगा। इस खुसूसी ऐप में जहां आग लगने का वाक़या पेश आया उसकी तफसीलात दर्ज करने पर ऐप उस इलाके की जियो टैगिंग करेगा। फौरी ट्रैफिक पुलिस की जानिब से उस इलाके का नक्शा, ट्रैफिक जैम और आसपास के इलाकों में ट्रैफिक गाड़ियों की नकलो हरकत को ऐप से मरबूत कर दिया जाता है। फायर डिपार्टमेंट के अहदेदारों और फायर इंजन को मुकामी हादसे तक पहुंचने के लिए अमले के मोबाइल फोन्स में GPS फाल यानी एक्टिवेट हो जाता है। जैसे ही फायर डिपार्टमेंट के अहदेदार ट्रैफिक पुलिस को ऐप के जरिए दिखाए गए रास्तों की वजाहत करते हैं और वो फौरी चौकन्ना हो जाते हैं और फायर इंजन के गुजरने के रास्तों में ट्रैफिक जाम ना हो इसका ख्याल रखते हुए एहतियाती इक़दाम करते हैं। कर्नाटका के बेंगलुरु में इस तरह का ऐप कामयाब है, जिससे मुतासिर होकर महकमा फायर और महकमा पुलिस ने आवाम की जान और माल को बचाने और हादसाती मुकामात पर जल्द पहुंचने के लिए इस तरह का खुसूसी ऐप तैयार कर रहे हैं। गुस्ताख नूपुर शर्मा को गन लाइसेंस मिल गया। बीजेपी से मुअत्तल तर्जुमान गुस्ताख नूपुर शर्मा को गन लाइसेंस मिल गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उसे गन लाइसेंस अपने दिफा के लिए दिया गया है। बताया जा रहा है कि शर्मा ने बंदूक के लाइसेंस के लिए दरख्वास्त दी थी क्योंकि उसे जान से मारने की धमकियां मिल रही थी। गुज़िश्ता साल मई में एक टीवी मुबाहिसे के दौरान बीजेपी के साबिक तर्जुमान नूपुर शर्मा ने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में गुस्ताखाना रिमार्क्स किए थे, जिसकी मुल्क से लेकर बैनुल-अक़वामी सतह तक मुखालिफत हुई थी। नूपुर के तबसरे से जहां मुल्क की कई रियासतों में एहतजाज हुआ, वहीं कई मुस्लिम ममालिक ने भी इस बयान की मजम्मत की। नूपुर शर्मा के खिलाफ कई रियासतों में मुकदमात दर्ज हैं। इख्तिदार में आने पर हम आइन को दोबारा लिखेंगे जिसमें मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं होगी, तोगाड़िया ने कहा। अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के सदर परवीन तोगाड़िया ने कहा कि हिंदुस्तान के आइन को सिर्फ हिंदुओं के मफादात को मद्देनजर रखते हुए दोबारा लिखने की ज़रूरत है। जुमेरात को ऑनलाइन मंजर-आम पर आने वाली एक वीडियो में उन्हें उत्तराखंड में एक अवामी इज्तिमा में बात करते हुए देखा गया, जहाँ उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मुसलमानों को नए आइन में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि जब हम इख्तिदार में आएंगे तो हम हिंदुस्तान के आइन को तब्दील करेंगे और इस बात को यकीनी बनाएंगे कि किसी भी मुसलमान को सरकारी ओहदे पर वोट ना दिया जाए।
स्वामी विवेकानंद हिंदुस्तानी इक़्तिदार की अलामत और नौजवानों के लिए तहरीक का जरिया थे, खड़गे ने कहा। नेशनल यूथ डे की मुबारकबाद देते हुए कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि स्वामी विवेकानंद हिंदुस्तानी इक़्तिदार की अलामत और नौजवानों के लिए तहरीक का जरिया थे। खड़गे ने जुमेरात को एक बयान में कहा कि हिंदुस्तान के अजीम फलसफियों में से एक स्वामी विवेकानंद की यौम पैदाइश के मौके पर कौमी यौम नौजवानान मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद भारत जोड़ो पर यकीन रखते थे, जिसकी जड़ें हिंदुस्तान की अंदरूनी इक़्तिदार में पेवस्त हैं। केरला में सरकारी पोल्ट्री फार्म में बर्ड फ्लू का कहर, 1800 परिंदे हलाक। केरला के जिले कोझिकोड में एक सरकारी पोल्ट्री फार्म में बर्ड फ्लू फैलने की इत्तला मिली है, क्योंकि तकरीबन 1800 मुर्गियां इस इन्फेक्शन से मर चुकी हैं। कोझिकोड में H5N1 वेरिएंट की मौजूदगी के बाद पोल्ट्री फार्मों के मालिकान में तशवीश फैल गई है। बर्ड फ्लू में इजाफी फैलाव की सलाहियत है। बुध को जिले पंचायत के ज़ेर इंतजाम मुकामी फार्म में पोल्ट्री के दरमियान तस्दीक की गई है। उन्होंने कहा कि केरला के वजीर बराए मवेशी पालन जय जेवरानी ने इस सिलसिले में मरकज़ के रहनुमाना खतूत और प्रोटोकॉल के मुताबिक फौरी हिफाजत इक़दाम करने की हिदायत दी। एक सरकारी बयान में कहा गया है कि इब्तिदाई टेस्टों में बर्ड फ्लू फैलने की निशानदेही की गई। दुरुस्त तशख़ीस के लिए नमूने भोपाल मध्य प्रदेश में हाई सिक्योरिटी लैब में भेजे गए, जिसमें एवियन इन्फ्लुएंजा की तस्दीक हुई। फार्म में 5000 से ज़्यादा मुर्गियां थी और इनमें से 1800 अब तक इन्फेक्शन की वजह से मर चुके हैं। राखी सावंत की शादी पर तजस्सुस बरकरार, बॉयफ्रेंड आदिल दरानी ने शादी की खबरों से किया है इनकार। बॉलीवुड अदाकारा राखी सावंत ने एक बार फिर अपने एक फैसले से सबको हैरान कर दिया है। वो ये साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ती कि वो बॉलीवुड की ड्रामा क्वीन हैं और एक बार फिर ऐसा ही करती नजर आई हैं। राखी ने अपने बॉयफ्रेंड आदिल दरानी से शादी करके सबको हैरान कर दिया है। उन्होंने अपनी शादी की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए बताया कि इनकी शादी 7 महीने पहले आदिल से हुई थी, ताहम आदिल ने इन पर इस शादी को खुफिया रखने के लिए दबाव डाला था। राखी ने यह भी बताया कि उसने निकाह के साथ कोर्ट मैरिज भी की थी, लेकिन अब तक ये बात सबसे पोशीदा थी। लेकिन अब राखी का कहना है कि आदिल इनसे बात नहीं कर रहा है। एक इंटरव्यू में राखी सावंत ने अपनी शादी और आदिल से धोखाधड़ी के बारे में बात की है। ड्रामा क्वीन का कहना है कि अब वो लव जिहाद से खौफजदा हैं, क्योंकि आदिल के घर वाले इस पर बहुत दबाव डाल रहे हैं, जिसकी वजह से वो इनसे बात नहीं कर रहे हैं। राखी ने आदिल के किसी और लड़की के साथ ताल्लुकात में होने की बात भी की है। आदिल के घर वालों ने उसे कहा है कि अगर राखी सावंत के साथ उसकी शादी होने का दुनिया को पता चलता है तो उसकी बहन के लिए मुनासिब रिश्ते नहीं आएंगे। राखी सावंत का कहना है कि आदिल ने उसे धोखा दिया। आदिल का किसी और से अफेयर है, जबकि उसने इससे शादी कर ली है। शादी के बाद भी वो किसी और के साथ है। आदिल की यह हरकत देखने के बाद राखी ने अपनी शादी की हकीकत सबके सामने रख दी है। राखी ने यह भी बताया कि उन्होंने शादी के बाद अपना नाम भी बदल लिया था। उसने अपना नाम फातिमा रखा है। दूसरी जानिब आदिल ने निकाह की खबरों की तरदीद की है। आदिल का कहना है कि उसने राखी से शादी नहीं की। WHO ने उज़्बेकिस्तान में भारतीय खांसी की दवा के खिलाफ अलर्ट जारी किया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO ने बच्चों के लिए खांसी की 2 भारतीय दवा के इस्तेमाल के खिलाफ अलर्ट जारी किया है, जिनका ताल्लुक उज़्बेकिस्तान में अम्बाज से है। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि WHO ने कहा कि मेरियन बायोटेक की तैयार करदा मसनूआत गैर मियारी थी और ये फर्म कंपनी की जमानत देने में नाकाम रही है। उज़्बेकिस्तान ने इल्ज़ाम लगाया था कि मेरियन बायोटेक कंपनी की जानिब से तैयार करदा खांसी का शरबत पीने से गुज़िश्ता दिनों 18 बच्चे हलाक हो गए थे। उज़्बेकिस्तान में अमवात की इत्तला के बाद भारत की वज़ारत सेहत ने कंपनी की पैदावार पर रोक लगा दी थी। इस हफ्ते उत्तर प्रदेश में फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट, जहां मेरियन बायोटेक कायम है, उसने कंपनी का प्रोडक्शन लाइसेंस भी मुअत्तल कर दिया। जुमेरात को जारी करदा एक अलर्ट में WHO ने कहा कि उज़्बेकिस्तान की वज़ारत सेहत के क्वालिटी कंट्रोल लेबोरेटरियों के जरिए खांसी के 2 शरबतों एम्बेरोनोल और डाकवन मैक्स के तज्जियों में 2 जहरीले मादे पाए गए हैं, एथिनोल ग्लाइकोल और डाइथेनोल ग्लाइकोल। इंसानों के लिए ये जहरीले मादे हैं। अगर इसे खा लिया जाए तो इससे मौत हो सकती है। औरंगाबाद में भैंस की सालगिरह धूमधाम से मनाई गई। महाराष्ट्र के शहर औरंगाबाद के रहने वाले शंकर शगुन लाल पहाड़िया ने 2 साला भैंस की सालगिरह बड़ी धूमधाम से मनाई। सालगिरह के मौके पर 500 लोगों को खाना भी खिलाया। भैंस की दूसरी सालगिरह के लिए शंकर पहाड़िया ने तैयारियां की थी। भैंस के नाम का केक भी काटा गया और ढोल ताशे के साथ एक रैली भी निकाली गई। साथ ही भैंस की सालगिरह पर 500 अफराद को मुफ्त खाना खिलाया गया। शगुन लाल पहाड़िया ने बताया कि भैंस की सालगिरह पर पुणे का ढोल, औरंगाबाद का बैंड बाजा बजाया गया और राजा बाजार इलाके के करीब एक बैनर भी लगाकर मुबारकबाद दी गई। इसकी वजह से यह सालगिरह पूरे शहर में मौजूद बहस बन गई है। इस जिम्मन भैंस पालने वाले छगुनलाल पहाड़िया का कहना है कि उनके घर में रहने वाला भैंस कोई जानवर नहीं बल्कि उनके खानदान का एक फर्द जैसा है। वो इसकी देखभाल बच्चों की तरह करते हैं। भैंस का नाम सूरज है। 4 लीटर दूध, 4 किलो टेप और 2 किलो गेहूं को चूरकर खिलाया जाता है। रोजाना भैंस को शैम्पू से नहलाया जाता है। इतना ही नहीं बल्कि रोजाना 1 घंटा भैंस को बाहर भी तफरीह के लिए ले जाया जाता है। शंकर पहाड़िया का कहना है कि भैंस की सालगिरह मनाने का मकसद यह है कि लोगों में भैंस पालने का शौक पैदा करना है। इस भैंस की सालगिरह की धूमधाम की चर्चा अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। हज की अदायगी के लिए कोरोना वैक्सीनेशन लाजमी करार दिया गया। सऊदी अरब ने फरीज़े हज की अदायगी के लिए कोरोना से बचाव की वैक्सीनेशन लाजमी करार दिया है। सऊदी अरब की वज़ारत हज उमरा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक हज की अदायगी के ख्वाहिशमंद अफराद को कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन का मुकम्मल कोर्स करना होगा। कोरोना की वैक्सीनेशन ना करवाने वालों को हज करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बयान में मज़ीद कहा गया है कि हज के लिए आने से पहले आज़मीन एहतियातन फ्लो इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन भी लगवा लें। सऊदी अरब ने रवां साल हज के लिए आज़मीन की तादाद पर आयद पाबंदी खत्म कर दी है। गुज़िश्ता 2 बरसों से कोरोना की वबा को फैलने से रोकने के लिए आज़मीन की तादाद महदूद कर दी गई थी।
इसराइली पार्लियामेंट में फलस्तीनियों की शहरियत खत्म करने का बिल मंजूर। इसराइल की पार्लियामेंट ने फलस्तीनी कैदियों की शहरियत खत्म करने का बिल मंजूर कर लिया है। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली पार्लियामेंट ने फलस्तीनी कैदियों की शहरियत या रिहाइश को मनसूख करने के बिल की मंजूरी दे दी है। इस कानून के तहत इसराइल को किसी भी फलस्तीनी की शहरियत मनसूख करने का इख्तियार हासिल हो गया है। इसराइल की पार्लियामेंट में फलस्तीनी शहरियों के हुकूक पामाल करने वाले बिल की हिमायत में 71 अरकान ने वोट डाले, जबकि 9 अरकान ने मुखालिफत की। इसराइली पार्लियामेंट के मुसलमान रुकन अहमद तय्यबी ने कहा कि बिल को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि यह अपनी बुनियादों से नस्ल परस्ताना कानून साजी है। अमेरिका में समंदरी तूफान से अमवात की तादाद में इजाफा, 18 की हुई मौत। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया में समंदरी तूफान से अमवात की तादाद 18 हो गई है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक कैलिफोर्निया में समंदरी तूफान की वजह से ज़ेरियाब इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा लाहक है, जबकि 55,000 से ज़ायद घरों और कारोबारी मराकज़ को बिजली की फराहमी भी मुनक़ता है। कैलिफोर्निया के गवर्नर के जारी करता बयान के मुताबिक कैलिफोर्निया में कम बारिशें भी परेशानी का बाइस बन सकती हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक कैलिफोर्निया के चंद मुकामात पर होने वाली बारिश ने 150 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया है। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही ताज़ा तरीन खबरों का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।